મુખ્યમંત્રી મોહન યાદવ તેમજ તેમનો પરિવાર ગુજરાતની મુલાકાતે છે અને તેઓ આજે વિવિધ કાર્યક્રમોમાં પણ હાજરી આપી હતી ત્યારે બે દ્વારકા ખાતે દર્શન કરી પરત ફરતી વખતે તેઓએ પરિવાર સાથે સુદર્શન સેતુની બ્રિજની પણ માહિતી મેળવી હતી અને પરિવાર સાથે સુદર્શન સેતુ બ્રિજ પર થોડો આનંદ માણ્યો હતો મુખ્યમંત્રી મોહન યાદવે જણાવ્યું હતું કે બે દ્વારકા ખાતે પહેલાં પણ કેટલી વખત આવ્યો છું પરંતુ છેલા 5 વર્ષથી સમુદ્ર રાસ્તે બેટ દ્વારકા જવા માટેની વ્યવસ્થા હતી પરંતુ प्रधानमंत्रीએ બહુ જ મોટું કામ કર્યું છે સુદર્શન સેતુ બ્રિજ બનાવ્યું ને દ્વારકાથી બેટ દ્વારકા હવે લોકો પોતાના વાહન સાથે 24 કલાકમાં જ પહોંચી શકે છે આજ્યા દ્વારકા પર કે બેટ દ્વારકામાં મેં પહેલા પણ આયા હું लेकिन समुद्र पर नौकाओं के भरोसे से पाँच हज़ार साल से ही व्यवस्था थी यशस्वी प्रधानमंत्री ने ये बहुत बड़ा काम किया जिसके माध्यम से सुदर्शन सेतु बना करके द्वारका से भेंट द्वारका का जो मार्ग प्रशस्त किया अब अपने वाहन से अपने साधन से चौबीस घंटे अन्यथा सूर्योदय सूर्यास्त के अलावा जा नहीं सकते थे ये बड़ी सौगात दी है भगवान कृष्ण को लेकर के जैसे कि माननीय माननीय यशस्वी प्रधानमंत्री की हर तीर्थों को लेकर जो सौगातें हुई है अयोध्या में भगवान राम मुस्कराए तो माननीय श्रीमान नरेंद्र मोदी जी के कारण बाबा महाकाल के महालोक का आनंद आया तो माननीय नरेंद्र मोदी जी के कारण से हमारे यशस्वी प्रधानमंत्री की कल्पना थी कि ये एकदम बॉर्डर का लास्ट समुद्र वाला पॉइंट है ऐसे में इसको असुरक्षित नहीं छोड़ना चाहिए और यहाँ भगवान कि जो भेट द्वार का है और ख़ास करके मीराबाई की जो एक प्रचलित कहानी भी है कि उनने अपना शरीर भगवान कृष्ण की प्रतिमा के अंदर विसर्जित किया है तो ये एक बहुत बड़ा इतिहास भी है और यह अतीत की घटना भी है जो भगवान का निवास था उस निवास तक जाने के लिए सुदर्शन सेतु की जो सौगात दी है मैं अपनी ओर से उनको बधाई देना चाहूँगा मध्य प्रदेश की ओर से खास करके हमारे भगवान कृष्ण के जितने अनुयायी हैं सभी समाज सभी जातियाँ सब मिलकर कर आनंद के सहभागी हैं और भगवान कृष्ण को लेकर के जो अनुपम देन दी है ये उसी प्रकार से है जैसे हम सब कल्पना करें भगवान राम के काल में हनुमान जी ने राम सेतु की जो बड़ी सौगात दी थी ये भी मान के चलो भगवान कृष्ण की सौगात है माननीय मोदी जी को बधाई और कुल मिलाकर के ऐसे सांस्कृतिक एक तरह से अनुष्ठान का समय चल रहा है सांस्कृतिक महायज्ञ का जिसके माध्यम से ऐसी आहुतियाँ दी जा रही है जो विकास के कीर्तिमान भी बनाए और हमको गर्व करने का मौका भी दें मैं यशस्वी प्रधानमंत्री को बधाई देना चाहूँ और गर्व हमें कि हमारे प्रधानमंत्री ये सब सोचते हैं और ये गर्व के दिखाते हैं